Welcome. Hello. The show is going to start at 12:30. Hello. Hello to all of you who are joining right now. Stay with us. Hello, Meena ji. Hi, Yash. Hi, Kuldeep. Hi, Vijay. Hi, Nasmin. Hi, Nishalim. Yes, I'm gonna start the show at 12:30. So we just have 4-5 minutes with us. So by the time, please join in. Come. Hello, Kuldeep ji. How are you? Just be ready with your questionnaires if you have any. And get ready. Hi, Jyoti ji. How are you? I'm gonna be live with Haryana. Those who are inspiring singers, those who really want to do something in singing and music, get ready. Have your questions ready. Hi Kanchan, hi Ashish, hi Shana, please keep joining. We're gonna have Hari Anand with us. Everybody remembers him for Kaliyuga Chaman and then Kanta Lagao. I'm just waiting for the time, you know, it's 12:28 right now, hardly 2 more minutes left. Wow, hello, hello everyone, so let me just wave everyone by the time. Please join karte rahiye so that when our guest is going to be here, you can talk to him then. Hi Harjeet. Hi Bharat. Hi Shana. Hello everyone. Let me just. Yeah, hi, Ravinder ji. Hi, how are you? Hi, everyone. Hi, Meena ji. Hi, Sunny. Guys, please keep joining because this is how we're gonna interact with. Yes, okay. Yeah, hi. So let's start. Yes,
खुदी को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से पूछे तेरी रजा क्या है. दीज लाइन फिट सो वेल विद द पर्सनालिटी अ दिल्ली बॉय हु इज गोइंग टू बी विद अस टुडे ऑन टी टाइम टॉक्स विद तरंग. यस, 13 अवार्ड विनर इंक्लूडिंग एमटीवी अवार्ड्स, आल्सो एमटीवी एशिया आर्टिस्ट, composed music for more than 23 movies and more than 100 albums. Wow, really wow. From Hindi to Punjabi, from singers like Arman Malik, Neha Kakkar, Ankit Tiwari, Sukhvinder Singh, Rahat Fateh Ali Khan, Anand Raj Anand. He has also launched lot of newcomers in the industries like Meghna Naidu, कलियों का चमन जब बनता है. मैं गुस्ताखी कर रही हूँ गाने की, मगर ही इज देयर. आई नो दैट ही इज गोना सिंग दीज सॉन्ग्स फॉर अस. शिफाली जरीवाला, दैट काटा लगा हाय लगा. राखी सावंत, सोफी चौधरी, निगार खान, तनुश्री दत्ता एंड रिसेंटली फॉर नच नचनिया Miss Universe India 2018 Neha. So let's welcome Harry Anand with us and get. So here he is coming. Let's all welcome Harry Anand. Hi Harry, how are you? Hi, how are you? I'm good. Good to see you. Same here. How are you? Yeah, I'm good. So how is everything going on your side? It's a quarantine time. You are home. Mumbai, as you know, India is in bad situation because of this pandemic. So yeah. Is you. Yes. And it's going out well. I mean, I'm keeping myself busy in various things and mainly in music all the time. So things are good, pretty good. Yes, everything is good here also. We are home, we are being quarantined, no work, nothing, you know that. At least you're working from home, but still, you know that what is your routine, daily routine? It has changed a lot. New life has come up. Yeah. See, we are not going out most of the time home, and I have a studio at home only. So I have 3 floors penthouse in Mumbai. So one floor. And मेरे लिए मतलब कहीं जाना नहीं होता. So just come one floor up and start my music. And then start it all, you know, bang with the bang. So yes. Who is Harry Anand? A Delhi boy or a Mumbaiite? Right now you can say a Mumbai guy because it's been now 25 years, sorry, precisely. Okay. I'm Mumbai. Yeah. But I've been brought up in Delhi, so Delhi मेरे बहुत करीब है and my relatives, my friends. They all are in Delhi only, and but Bombay mein ek new life, music life jo shuru hui, so pretty good. Life is great. Oh wow! So you have started your career, you know that with the song Kanta Laga, right? No, before that was before that I did many albums. I did my album debut album Chahat, which was a very very big hit. Chahat. In US mein, five cities. Oh wow, that's nice. And which was the song which was very hit for that album? Actually combination of 4 videos. Huh. The 3 medley was shot by Anubhav Sinha, who did the Ravan. Avian ki latest style. And the first song was Chahat. Chahat release hui thi Deewana ke saath, Sonu Nigam Deewana. And Chahat T series कि एक ए साइड में थी, एक बी साइड में भी उन्होंने एक कॉम्बिनेशन डाला था चाहत का. तो द सॉन्ग वाज दिल दिल नहीं रहा मेरा तेरी चाहत में, मैं हो गया हूँ दीवाना तेरी चाहत में. इट वाज अ वेरी हिट. और चाहत मुझे आज भी याद है. आई डिड अ टूर इन 99 इन, वो चाहत टूर ही था. अच्छा. चाहत एल्बम के सारे गाने मैंने परफॉर्म किए थे. सो आई डिड आई थिंक 5 सिटीज आई डिड. ओके, सो व्हाट ऑल आर द सिटीज वेयर यू वेंट एक्चुअली फॉर दैट? टू शोज वर इन न्यू जर्सी. हां, वन वाज इन द फर्स्ट वन वाज इन ट्रंप मैरीना. हां, देन अनदर वाज इन ट्रंप ताज. ओह वाओ, सब ट्रंप.
And then there was one from Edison, and one was in New York, some big, very big club. That was the club show, and the other अच्छा one all were concerts. ओके. सो दोज वर द बेसिकली शोज एंड द रेस्ट ऑफ देम वर द कॉन्सर्ट्स वन. ओके, रात योर में वॉइस इज ब्रेकिंग एक्चुअली. आपकी आवाज थोड़ी सी ब्रेक हो रही है. इज इट क्लियर नाउ? हाँ, इट्स क्लियर. सो इट वाज विद जस्ट बी जस्सी. अच्छा, ओके. जस्सी गेम टुगेदर. हाँ, ओके. सो यू मस्ट बी वेरी यंग एट द टाइम, यू नो हैरी, जब आपने गाने बनाने शुरू कर दिए, मतलब स्कूल पर. आई जस्ट स्टिल रिमेम्बर, यू नो, लॉट ऑफ लेडीज वर हैविंग, और गर्ल्स आई शुड से वर हैविंग क्रश ऑन यू एट दैट टाइम. हैरी आनंद कोई आया है, यू नो, इन द इंडस्ट्री, एंड हिज सॉन्ग्स आर जस्ट ब्लास्टिंग ऑल द नंबर्स, यू नो. सो हाउ वाज इट, हाउ वाज यू टेकिंग दैट? I started very young, no doubt. When I passed my school, I straight away came to Mumbai and I started my career. And my first year only, I was loaded with work. And in first 3 years only, I did 500 shows. Oh, wow. Yeah, around the world, huh? Most of the. हाँ And from there, I started. And then कलियों का चमन से पहले आया कोई सहरी बाबू वाज द फर्स्ट वीडियो सॉन्ग. वाह, वो भी आपका, मुझे लगता है कि जितने भी हिट वाले गाने रहे हैं, चाहे कलियों का चमन का हो, चाहे अब वो बोलो कांटा लगा, और एंड दिस वन आल्सो इज लाइक दीज आर द ब्लॉकबस्टर्स एट दैट टाइम. So then I did plenty of remixes. Almost 10 years I just kept on doing remixes. So उस टाइम भी था कि there was no trend of single. हाँ. Always they used to make basically they used to make album, 8 songs and video. हाँ. I might have done more than 40-45 albums in that time only. Oh So my every God. Pardesia, Rakhi Sawant, you remember that Rakhi Sawant, हाँ. राखी सावंत, आई थिंक यू लॉन्च्ड हर, राइट? है ना, वो व्हाइट कलर की ड्रेस पहन रखी थी उसने, कुछ शर्ट एंड समथिंग लाइक दैट, राइट? आई लॉन्च राखी, आई लॉन्च सनोबर कबीर इन वन सॉन्ग, कान में झुमका विद उपेन हाँ, कान में झुमका. हाँ. वी वॉन्ट टू हियर सम सॉन्ग्स पहले, एक आप ये बता दीजिए, उसके बाद हम एक गाना सुनेंगे पहले आपसे. इन कसीनो एंड देन सनोबर कबीर, राखी सावंत, निगार खान इन चढ़ती जवानी, दैट थ्री फैक्ट वाला गाना, हाँ, चमन कांटा लगा कोई सहरी बाबू, सैया दिल में आना रे दृष्टि धामी, राइट राइट राइट. या बालिका वधू में भी थी शायद, आई गेस. आई नो आई नो आई नो. अमृता अरोड़ा वॉज लॉन्च्ड इन माई सॉन्ग चाहत. यस, चाहत के गाने में थी, राइट? यू आर राइट. सो इनमें से कोई एक गाना विच इज योर फेवरेट सॉन्ग, एक जरा सा गा के सुना दीजिए हमें. मेरे तो सभी फेवरेट हैं, बिकॉज़ ऑल द सॉन्ग्स आई जस्ट स्विच ऑन माय फोन, अदरवाइज इट विल जस्ट कीप ऑन हाँ, दैट प्लेइंग. इज व्हाई आई थिंक इट्स यू नो, बीच में ग्लिच आ रही है, आपकी आवाज का बीच में बंद हो जाती है. नाउ आई हैव डन इट. या सो बेसिकली गाने तो यार आप इतने सालों से काम कर रहे हो तो आधे से ज्यादा तो मुझे भूल ही जाते हैं, बट वेन एवर आई डू एनी इंटरव्यूज तब रिकॉल होता है, अवेयरनेस चली जाती है वहां पर. हाँ, राइट राइट राइट. और हर गाने के साथ कितनी कहानियां जुड़ी होती हैं. एंड हाँ, सबसे पहले आप बताओ, आपको तारण कितने साल हो गए यूएस में? मुझे हो गए, आई एम हियर फ्रॉम 2002. 2002. ओके, 98 आई डिड माय टूर, यूएस टूर 99. हाँ, सो दैट्स व्हाई ना आई हैड मिस्ड इट. हिंदी अच्छी बोल लेते हैं. हाँ, हिंदी, क्योंकि इंडिया और मतलब आई एम समबडी लाइक आई कीप ऑन प्रमोटिंग इंडियन इंडियन और इंडियन की सब जो कल्चर्स हैं, सो आई डू लॉट ऑफ इंडियन शोज हियर. But you're RJ as well, you're a comparer, you're a, यस, so I'm sure even you must be having a lot of fans in New York. You live in. यस, आई एम इन न्यू जर्सी, आई एम इन न्यू जर्सी. सो तो वो चलता रहता है, यू नो दैट आई डू आरजे, आई हैव माय ओन शोज वेयर आई प्रमोट ऑल द न्यू टैलेंट्स हियर. सो वो करती हूँ मैं, और जितने नए सिंगर्स यहाँ पर किसी को करना होता है, यू नो आई हैव अ शो विच इज मेरी आवाज सुनो.
So where all the upcoming singers come and then they just perform and they get a chance in any of the albums or movies. So this is how it works. So yeah. So first of all, I wanted to know about how was your experience with Rahat Fateh Ali Khan, because those are the legends, you know that उनका एक बिल्कुल different genre है गाना गाने का, और अपने खुद के भी बहुत ज्यादा कंपोजिशन करते हैं वो लोग. सो हाउ वॉज योर एक्सपीरियंस, बिकॉज यू हैव लाइक अभी आई वॉज जस्ट रीडिंग एवरीथिंग अबाउट यू एंड आई गॉट टू नो आप सुखविंदर सिंह के साथ आपने गाने गाए, आनंद राज आनंद के साथ आपने गाने गाए हैं. सो लेट देर आर सो मेनी यू नो यू हैड उनसे गवाए हैं एक्चुअली. सो हाउ इज दैट एक्सपीरियंस? देखिए इतने आई हैव बीन रियली फॉर्चुनेट एंड लकी टू वर्क विद ऑल दीज लेजेंड्स एंड यू लर्न अ लॉट एंड इसीलिए आपके अंदर एक एक्सपीरियंस जो होता है ना यू कैन अर्न मनी बट अर्निंग एन एक्सपीरियंस इज अ थिंग बिकॉज यू लिव वंस और आप इतनी मेमोरीज कलेक्ट कर लो कि आपको सारी लाइफ वो चेरिश करो आप उन मोमेंट्स को. मैंने आशा जी के साथ भी काम किया हुआ, आशा भोसले जी के साथ. मुझे आज भी याद है मैं महबूब स्टूडियो में था जब घूंघट फिल्म आई थी बहुत साल 96, तो आनंद भैया का म्यूजिक था उसमें और मेरा पहला एक्सपीरियंस था आशा जी के साथ फर्स्ट टाइम. उसके को आशा भोसले जी को मैं उस स्टूडियो में देख रहा हूँ गाते हुए जहाँ पे उन्होंने अपने पारस मणि के गाने गाए हैं. मतलब उस इरा के गाने उन्होंने उस स्टूडियो में गाए हैं, मैं उसी कमरे में नहीं उनके तो साथ. एकदम इतने पुराने हैं. पारस मणि वॉज द लाइक मुझे लगता है स्टार्टिंग इनिशियल मूवीज थी. 50s 60s की बात कर रहा हूँ मैं. हाँ बिल्कुल. महबूब स्टूडियो इज दैट ओल्ड, दैट देयर ब्लैक एंड व्हाइट इरा की जितने आग के गाने राज कपूर जी के 1949 के तब के वो सब गाने वहां रिकॉर्ड हुए हैं. और आई हैव सीन दैट स्टूडियो, आई हैव सीन दैट सेम रूम और उसी माइक पे वो आज भी गाना गा रही हैं आशा जी. तो मैं स्कूल से आता हूँ सीख कर, तो दैट रिकॉर्डेड विद ऑल दीज लेजेंड्स, राहत भाई, सुखविंदर सिंह, आनंद राज आनंद. मैंने शंकर महादेवन जी के साथ भी गाना किया रिमिक्स, उन्होंने मेरा एक गाना गाया एल्बम में. अच्छा, तो ओके, वेन डायरेक्टर ओह ओके. सो एक एक गाना, एक पहले हम लोग एक स्टार्ट करते हैं. एक गाना कोई सुना दीजिए विच इज योर फेवरेट एंड विच यू वुड लाइक टू यू नो सिंग फॉर आवर ऑडियंस. मैं आई टुडे आई सिंग माय ब्रदर सॉन्ग आनंद राज आनंद सॉन्ग बिकॉज मुझे पता यूएस में बहुत बड़ा हिट गाना है. दे दिया जान तुम्हें देंगे, दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम, हो रब दी कसम यारा रब दी कसम, दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम, जिंदगी में बन गया दीवाना, मैंने क्यों सादगी को नहीं जाना, आता नहीं यकीन क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया, पास तुम रहोगी भूले अब ना होगी, करूंगा ना तुम पे सितम, हो रब दी कसम यारा रब दी कसम, दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम. इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल, इट्स अ वेरी हिट सॉन्ग और बहुत ही दिल को छूने वाला गाना है. आपने मतलब एकदम यू नो इतनी सारी मूवीज में काम किया है, 23 मूवीज विच इज देयर इन योर क्या बोले इन योर बकेट. सो कोई कोई ऐसी मूवी जिसमें बड़ी डिफिकल्टी हुई हो एंड यू हैव टू रियली गिव अ डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ जॉनर्स ऑफ सॉन्ग ऑल्सो, कोई ऐसा रहा है आपके साथ? मूवीज तो बहुत आई हैं. एक मूवी मैंने महेश भट्ट साहब के साथ करी थी, पंजाबी फिल्म, फर्स्ट पंजाबी प्रेजेंटेड, ही वाज अ प्रोड्यूसर एंड उन्होंने पंजाबी फिल्म बनाई थी दुश्मन.
मुझे गाना बनाना था इंडिया पाकिस्तान के ऊपर, हाँ क्योंकि स्टोरी ऐसी थी कि एक बंदा इंडिया से और एक बंदा पाकिस्तान से, दोनों थाईलैंड के एक रेस्टोरेंट में काम करते हैं अच्छा और वो दोनों एक ही कमरे में सोते हैं, ओ तो काम करते हैं दोनों, एक इंडिया से एक पाकिस्तान से। जैसे पाकिस्तान यूएस है, हाँ आई एम हाँ श्योर सुनने वाले काफी लोग ऐसा एक्सपीरियंस कर रहे होंगे, तो हाँ वो दोनों को एक ही रूम दिया हुआ था रहने के लिए हाँ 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 दुश्मन। तो जब इंडिया पाकिस्तान का मैच आता था क्रिकेट हाँ का, हाँ हाँ मगर उस वक्त वो दोनों लड़ पड़ते थे। तो ओ अच्छा मुझे इंडिया और पाकिस्तान की ऐसी सिचुएशन के ऊपर गाना लिखना था, सो तो मैंने यू कहा राइट आल्सो, आप अपने खुद के गाने लिखते हैं? लाया, आई राइट मेनी सॉन्ग, मोस्ट ऑफ सॉन्ग्स आई। अच्छा तो ये गाना मुझे मैंने लिखा भी और कंपोज भी किया, हाँ और ये अंकित तिवारी ने, पहला हाँ पंज पंज गाना अंकित तिवारी का। सो अच्छा अंकित, आपने इतने बड़े बड़े गाने उनके, तेरी गलियां एंड सुन रहा है, ऑल माय फेवरेट सॉन्ग। बहुत बहुत सारे गाने अंकित का उस टाइम पे बुखार था, यार अंकित बहुत ही बढ़िया गाता है भाई, ही हाँ इज अ फैन। हाँ एंड यूएस टूर भी उन्होंने काफी बार किया हुआ है, हाँ एंड हाँ एंड ही इज अ वेरी वेरी नाइस सिंगर, आई जस्ट लव हिज वॉइस। तो उस टाइम पे फिर मैंने गाना उनके लिए बनाया, एक मिट्टी तो बिछड़े असली हुए बेगाने, हाँ एक ही मिट्टी से थे दोनों, दोनों फिर हाँ सही बात है, बेगाने हो गए राइट। इको मिट्टी तो उपजे साड़ी फसलां दे दाने, हाँ जात बंदे दी इश्क है जड़ी मजहब तो वड्डी, हाँ कह गए फकीर नाले कह गए सयाने, वाओ सानू नजरां सी लगियां आ पाइए दोवें कदरां, चल तोड़ दी बाईए साड़ी यारियां, तू मेरा यार मैं तेरा यार, आ यार जा कर एतबार, दुश्मन है तेरी मेरी सरहद भी है दीवार। वाह वाह वाह, हम म्यूजिक के साथ सुन सकते हैं क्या? इफ यू हैव दैट म्यूजिक हैंडी विद यू? दिस सॉन्ग बिल्कुल, हाँ प्लीज प्लीज प्लीज, वी वुड लाइक और टू। मेरे पास हो सकता है, मेरे पास अंकित की वॉइस में गाना ना भी हो सकता है, मेरी आवाज में हो, क्योंकि हाँ गाना मेरी आवाज में आने वाला था। फिर मैंने भट्ट हाँ साहब को रिक्वेस्ट करी कि ये गाना प्लीज, शगुफ्ता रफीक जिन्होंने मर्डर 3 मर्डर 2 बनाई हाँ थी, हाँ तो शी रोट दिस फिल्म एंड शी डायरेक्टेड दिस फिल्म, ओके हाँ आज मर्डर सब उन्हीं की फिल्में हैं, एंड शी डायरेक्टेड फर्स्ट मेजोरिटी। राज राज इज आल्सो अ वेरी गुड मूवी एक्चुअली, उनकी बनाई हुई बहुत ही खूबसूरत मूवी है। साथ साथ आप भी गाइए साथ साथ। वाली पंजाबी गाना है। Okay, so to all the Punjabis out there, listen to this beautiful song. कॉम्पोजिशन बहुत ही खूबसूरत,
बहुत ही प्यारा, वेरी नाइस. अभी हमारे पास रिक्वेस्ट आई है एक्चुअली एक ऊपर कि आप हमें कलियों का चमन और सुना दें एक बार क्योंकि मुझे लगता है कि जितने हमारे हमारे टाइम के जितने लोग हैं ना, उनके दिमाग में वो गाना भरा हुआ है, कलियों का चमन. पर कलियों का चमन क्या है, फीमेल सॉन्ग है। या आई नो, आप मत सुनाओ ना, आप गाना चला दो, एक दो लाइन चला दीजिए. All the viewers and listeners, please send me some hearts for this song. I did in 2002 when you shifted. Yes. आपको पता US जब UK US उस टूर उस टाइम पर भी 2002 में भी मैं वहाँ पर था। अच्छा। तो मुझे I was like जिस भी जगह से मैं गुजर रहा था मुझे यही गाना सुनाई देता था। This was a super duper hit song. मुझे याद है मेरी शादी जब हुई थी, because I got married in 2002, और हमने कितना इन गानों पे डांस किया है. मतलब इट वाज लाइक कुछ और गाने थे ही नहीं, हमें तो सिर्फ ये लगाना होता था कि हरी आनंद के कौन से गाने हैं और उन पे गाना, उन पे डांस करना है, बिकॉज दोज वर द ओनली सॉन्ग्स यू नो, और जिनमें रीमेक्स और फुल एकदम एंटू के साथ, बिकॉज दैट वाज अ न्यू ट्रेंड व्हिच वाज कमिंग देयर एट दैट टाइम, एंड यू आर द फर्स्ट वन हु स्टार्टेड डूइंग द रीमिक्स ऑफ द सॉन्ग्स. या करेक्ट. तो एंड मुझे अभी भी याद आता है ये जो आप बातें बता रही है, तो मुझे खुद अजीब लगता था कि यार मैं तो जस्ट ऐसे रैंडम बना देता हूँ, पर ये इतने पॉपुलर हैं. मतलब मुझे नहीं मालूम था कि उस टाइम पे यूट्यूब नहीं था, फेसबुक नहीं था, इंस्टाग्राम नहीं था, बट इट वॉज मैड क्रेज. मैड मीन्स मैड. मुझे आज भी याद है किसी एक स्टोर पे मैं गया तो उनको मालूम पड़ गया कि जिसने गाने बनाए, आप बिलीव नहीं करेंगे, 50 लोगों की लाइन लग गई वहां स्टोर में, और सबने मुझसे Oh my God! My time, digital, ये सब albums की CDs पे मेरे sign लिए उन्होंने, literally. Oh my God! तो सर होता था, मतलब मैं जिस भी country में जाता था तो ऐसा आपके भी पता trend होता है कि मुझे बहुत सारे hospitality partners होते हैं, जैसे they use their somebody's taking for dinner to their restaurant, somebody's calling somewhere, some promoter used to take me everywhere, you know. तो दैट्स हाउ. और यूएस के साथ मेरा पुराना नाता है, आई बीन देयर माइट बी 20-25 टाइम्स, मैं आ चुका हूँ 20-25 बार अभी तक यूएस. तो ट्रिप में मैं 1-1.5 महीना रहता हूँ यूएस, एंड एवरी टाइम आई हैव सो मेनी फ्रेंड्स इन यूएस, सो मेनी, आई मीन शायद हजारों के तादाद में होंगे अभी, इतनी फैमिलीज मुझे जानती हैं यूएस में. So, आप जब इतनी बार आएंगे, you know that because एक रिलेशन अलग तरीके का बन जाता है when you come here. So, जो प्रमोटर होता है, most of the things he has to do it himself, और वो इतना ज़्यादा आर्टिस्ट के साथ मिलता है, so एक अलग तरीके का रिलेशन बन जाता है, you know, because I have seen it. मैं यहाँ पे इतने करती रहती हूँ शोज, तो एक अलग ही अलग माहौल होता है, we have to take them ourselves, कोई ड्राइवर नहीं है, कुछ नहीं है, you know. So, even we were planning something. सब कोविड की वजह से सब हो गया. कोई बात नहीं. यू आर अ वेरी हॉट यू नो पर्सन इन MTV. सो MTV अवार्ड, आपको इतने सारे MTV अवार्ड्स मिले हैं, और यू नो, और उसके अलावा आपको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं. यू हैव बीन MTV एशिया आर्टिस्ट ऑल्सो. So, कोई एक पर्टिकुलर सॉन्ग था, या जस्ट बिकॉज ऑफ ऑल द वर्क यू हैड डन इन इन द इंडस्ट्री, दैट्स हाउ यू गॉट एंड ग्रैब्ड दैट अवार्ड? नहीं, MTV Asia, आई वाज नॉमिनेटेड. देयर वर ओनली 5 आर्टिस्ट फ्रॉम एशिया, फ्रॉम इन कैटेगरी म्यूजिक, जिसमें से पाकिस्तान से थे एंड 3 इंडिया से थे. इंडिया से जी थे, मैं था, और शान थे. अच्छा. एंड strings, and I think
शफाकत अली या हाँ शफाकत अली है। हाँ आई थिंक मुझे स्ट्रिंग्स तो पक्का ही पता है, याद है, हाँ और हाँ एंड जगजीत सिंह, अच्छा जगजीत अच्छा या जगजीत सिंह। ओके गजल मैस्ट्रियो। हाँ तो तीन लोग इंडिया से थे नॉमिनेटेड, हाँ अच्छा एंड बदन पे सितारे लपेटे हुए रिमिक्स था, बहुत फेमस। हाँ। तो सो दैट दैट वाज मोस्ट फैशनेबल एंड मोस्ट ग्लैमरस वीडियो। हाँ दैट वाज वेरी वेरी एंटरटेनिंग आल्सो, वेरी एंटरटेनिंग। अभी मैंने आपको रिसेंटली देखा है एक नच नचनिया, दैट इज आल्सो सुपर्ब, बहुत ही कमाल का है। एंड आई वाज लाइक ओह व्हाट इज दिस, दिस इज समथिंग न्यू, यू आर अ ट्रेंड सेटर एक्चुअली। Thank you so much. I'll bring Kavizar for US tour also. He is a upcoming rap artist as well as he is a very good writer as well. हाँ ख्याल से आपको भी करना चाहिए उनके साथ एक इंटरव्यू। There are हाँ couple of things I'll suggest you. You ओके should promote in US. डेफिनेटली डेफिनेटली, इट इट विल बी माय प्लेजर। बट हम लोगों ने इतना काम के लिए, नाउ इट्स टाइम फॉर यंग आर्टिस्ट, द अदर आर्टिस्ट हु नीड सपोर्ट, एंड यस बिकॉज ऑफ आई एम सपोर्टिंग लॉट ऑफ न्यू आर्टिस्ट, आई एम हाँ सपोर्टिंग, एंड बिकॉज we have done and we are still doing, but they need support because right यस now the music market has just gone down, the वेरी entertainment वेरी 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 market, film industry, so these are small things which we can add up to, and it will make a big difference to others. वेरी वेरी बिग, बिकॉज आई डू माई शोज हियर ना, मैं यहाँ पर प्रमोशंस करती हूँ दे ऑल द न्यू आर्टिस्ट हू एवर इज अ सिंगर्स हियर। आई कीप ऑन टेलिंग देम कि अगर आप अपनी तरफ से मेहनत नहीं करोगे, आई कैन बी अ जरिया जो होता है ना, आई कैन बी अ ब्रिज फॉर यू यू गाइज, आई कैन हेल्प यू टू गेट इन टच विद दीज आर्टिस्ट, बट यू हैव टू योर सेल्फ गो अप्रोच दैम एंड यू हैव टू वर्क हार्ड, बिकॉज कुछ छोटी छोटी टिप्स होती है ना। आई वाज जस्ट टेलिंग एवरीवन दैट हूएवर इज गोइंग टू सी द शो, यू विल बी गेटिंग द टिप्स ऑल्सो, बिकॉज ही हैज कम फ्रॉम दिल्ली, ही इज अ दिल्ली बॉय, ही हैज मेड हिज मार्क इन मुंबई एंड नाउ ही इज अ बिग हिट। एंड मैंने आपके लिए जब स्टार्टिंग किया था शो, मैंने तभी बोला खुद ही को कर बुलंद इतना कि बंदा खुदा से पूछे, सॉरी खुदा बंदे से पूछे कि तेरी रजा क्या है। सो यू हैव डन दैट एंड दैट दोज लाइंस रियली फिट्स यू ऑल्सो, बिकॉज आपने एकदम धमाका कर दिया इंडस्ट्री में आके विद योर रीमिक्सेस विद ऑल द सॉन्ग्स, और इतनी स्ट्रगल भी हुई होगी बिकॉज नॉट एवरीबडी एंटरटेन्स आउटसाइडर्स आल्सो, सो हाउ वाज इट? आई वॉज वेरी लकी, ट्रस्ट मी, मुझे शायद 6 months में ही काम इतना मिल गया था कि मुझे, मतलब मैं आया और मुझे आई वॉज लोडेड, ट्रस्ट ओह मी, वाह डिडंट ओह हैव टू, आई वॉज रियली रियली लकी, एंड आई कंसिडर माई सेल्फ वेरी फॉर्चुनेट एंड लकी, इवन टिल टूडे इट्स बीन 23 years आई एम वर्किंग एंड आई एम स्टिल लोडेड विद वर्क नाउ, बट देन एंड नाउ में एक ये फर्क है, मैंने अपनी लाइफ में अपने आप को कभी रेस में नहीं रखा भी, एंड दिस इफ लिसनर्स आर लिसनिंग मी एंड कोई अगर आर्टिस्ट है तो उनके लिए यही कहना चाहूंगा, नेवर बी इन द रेस, जस्ट डू योर ओन थिंग, वॉच योर सेल्फ, वॉच योर ओन रेस, डोंट लुक इधर या इधर, अपना कंसिस्टेंसी इज वेरी इंपॉर्टेंट, बी कंसिस्टेंट एंड वर्क विद योर फोकस ऑन एंड विद योर फॉलोइंग योर ओन ड्रीम्स रादर देन लुकिंग राइट एंड चेंजिंग योर ड्रीम्स अगेन एंड अगेन, because then you'll be derailed. That is So the so true. You have to believe in yourself, what you're doing. If you really believe, you will be able to achieve. देर से सवेर से, चाहे आप थोड़ा लेट हो गए, बट हाँ आप अचीव कर सकते हो। Yes, absolutely. आपने इन हिंदी मूवी बहुत सारी करी हैं, सो विच वन इज द योर फेवरेट वंस कि इसमें बड़ा मजा आया था, इसके साथ यहाँ पर हमने ये धमाल किया था, क्योंकि बिकॉज द आर्टिस्ट एंड कंपोजर्स दे ऑल गो ऑल टुगेदर, समटाइम व्हेन यू आर डूइंग द शो या कहीं हम बाहर शूटिंग्स पे जाते हैं या कहीं जाते हैं, सो डू यू हैव एनी काइंड ऑफ ऐसे एक्सपीरियंस विच यू वुड लाइक टू शेयर विद एवरीवन? एक्सपीरियंस तो बहुत सारे हाँ हैं, आप इतना काम कर चुके हैं तो हर जगह की कोई ना कोई याद होती है, एंड एक्सपीरियंस मुझे चाहत की शूटिंग के एक्सपीरियंस याद है, मेरे यूएस टूर के एक्सपीरियंस, एक एक्सपीरियंस मैं जरूर शेयर करूंगा, हाँ इससे मैसेज भी मिलेगा। हाँ हाँ बताइए। हाँ, बिकॉज लाइफ में कभी कभी ऐसा वक्त आ जाता है कि आप चारों तरफ से घिर जाते हैं सब कुछ होने के बाद, फॉर एग्जाम्पल मेरा साउथ अफ्रीका टूर था, हाँ मेरे 7 शोज थे उस टूर में, हाँ एंड
इंक्लूडिंग मोजाम्बिक, डर्बन, जोहानिसबर्ग, केप टाउन. सो मैं ये सब सिटीज में टूर कर रहा था, और टूर के दौरान वहाँ ड्राई वेदर था, तो मेरे साथ दृष्टि धामी थी, मेरे साथ कायनाथ अरोड़ा थी जो सितारे, आई लॉन्च हर आल्सो कायनाथ एंड आरती, नहीं आरती छाबड़िया नहीं, आरती छाबड़िया आल्सो आई लॉन्च इन चार्ज. सो दिस दृष्टि धामी, रेजवान एंड कायनाथ अरोड़ा एंड एंड मेरा टूर था साउथ अफ्रीका, पूरा टूर फाइनल शो था डर्बन में. अच्छा. एंड एवरी शो आई हैड 4,000 to 5,000 पीपल ऑफ क्राउड लाइक. सो डर्बन, जोहानिसबर्ग सॉरी, एंड होटल एकदम हिल्टन, जो उनका जोहानिसबर्ग में मेन हिल्टन है, हिल्टन का ही मेरा कॉन्सर्ट था. अच्छा. ऑपोजिट देयर वाज ईएस स्टेडियम था कोई ईएस, तो 4,000 to 5,000 कैपेसिटी. तो मैं अपने रूम से ऊपर से ऐसे देख रहा हूँ नीचे, और भीड़ जा रही है अंदर, अंदर, और मेरे को टॉन्सिल्स हो गए एंड आई हैड वोकल प्रॉब्लम, खत्म, गला खत्म, वॉश आउट एंड मेरा शो. ओह गॉश. लोगों की भीड़ लगी हुई है, 3,000-4,000 लोग एक्सपेक्टेड थे, हाउस शो है, 4 घंटे पर लोग आ रहे हैं. मुझे मेरे तो उसी टाइम पे एक डॉक्टर के पास ले गए कि इनका नॉड्यूल्स हो गए. सो नॉड्यूल्स डांसिंग, सो हॉर्सनेस आ गई वॉइस के अंदर, थोड़ा रेशम लगता है, एग्जांपल हॉर्सनेस हो गई वॉइस में ना, मैं लिटरली नर्वस हो गया, क्या करूं. ट्रस्ट व्हाट आई डिड, मैंने दवाई ली, उन्होंने स्टेरॉइड्स दिए मुझे, मैं मैंने थोड़ी सी मेडिटेशन करी, अपने आप को थोड़ा ब्रीदिंग को नॉर्मल किया एंड मैं प्रमोटर को बोला, बॉस पहले 2 घंटे 3 घंटे का शो है, मैं पहले 2 घंटे गाऊंगा ही नहीं एंड आई बी मिक्सिंग ऑन द स्टेज, क्योंकि लोग मेरे रिमिक्स सुनने आए हैं, तो मैं खाली बजाऊंगा और लोगों को डांस करूंगा एंड आई विल लेटर ऑन, बिकॉज अगर मैं 3 घंटे गाऊंगा तो मेरी आवाज तो आधा घंटे से ज्यादा चलेगी. Four hours before the show, I changed the entire show. I did the session recording in my laptop. Oh, wow. All pictures I did, and jo famous the us time ke, aur maine a set banaya, stage pe gaya, every planning was changed, and maine perform karna shuru kiya from the remixing live. Uska video bhi sabhi bhi. 4,000 log remixes pe dance kar rahe hain, aur kisi ko pata hi nahi ki mere ko gana hai. Oh. Us sab Everyone, एक घंटे का शो ऐसे निकल गया, उसके बाद मेरी इतनी एनर्जी, कॉन्फिडेंस लेवल इतना हो गया कि सक्सेसफुल शो हो गया एंड सब लोग स्टेज पे आ गए, ऑडियंस के अंदर से 50-60 लोग स्टेज पे नाच रहे हैं एंड देन स्टार्टेड सिंगिंग विद देम एंड सबसे सक्सेसफुल शो था. ओह वाओ. बट आपने फुल इतना बड़ा रिस्क लेके यू डिड इट. मतलब पूरे करियर में अगर मैंने 1,000 से ज्यादा शोज करे हैं ओवरऑल आज तक, टेबल शो है एंड सक्सेसफुल शो है. ओह वाओ. आई थिंक ऑडियंस को जो है ना वो म्यूजिक के ऊपर डांसना और झूमना ही मुझे लगता है कि होता है, एंड एंड इफ द आर्टिस्ट ऑन द स्टेज इज रियली गिविंग देम द बेस्ट तो और क्या चाहिए. वो भूल गए कि ये गाने आया था, मैंने गाने गाए उसके बाद 1 घंटा गाना और रिमिक्सेस के अंदर, फिर उसपे दृष्टि धामी डांस कर रही थी, आईनाथ केम फॉर सेट, सो उनके सेट भी बजाए, उन्होंने भी परफॉर्म किया, बट दैट शो वाज द मोस्ट मेमोरेबल शो, मोस्ट सक्सेसफुल. ओह माय गॉड. देखिए कितना कितना बड़ा है, पता है, क्योंकि बहुत सारे क्या होता है कि ना नर्वस हो जाते हैं ना लोग, अगर कोई स्टेज पे चला जाए और किसी के साथ ऐसा हो जाए, बड़े बड़ों की हालत खराब हो जाती है. मैंने वो पहले बोला ना प्रमोटर को, क्या ये कैंसिल नहीं हो सकता, कहता सर मैं बर्बाद हो जाऊंगा. Promoter of US, South Africa. His name is Swaraj. He was heading Universal South Africa, head of Universal South Africa. Oh, okay. He was sponsored by Vodacom. Vodafone. Vodacom. I know. यहाँ पर भी है actually. UK में भी है. The National Radio was the sponsor. Oh, oh my God. So imagine. And your voice is gone, and still you with the hope, positivity. So never panic.
never plan anything in the world. Yes, never plan, because plan sometimes it doesn't work also, and you had just made that show a hit and hit the bullseye, because yes. when you come you can handle things. एक्चुअली आपको ना मुझे लगता है कि ना बड़ा काम डाउन होके भी काम करना चाहिए. अगर आप काम डाउन होके नहीं सोच पाओगे तो मुझे लगता है आप कर ही नहीं पाओगे कोई चीजें, बिकॉज है ना. सो बोलूं अपनी, मैं अभी कोटेशन लिखने वाला हूँ. सो ये प्री कोटेशन का मैंने कॉम्पोजिशन किया वर्ड. हाँ, अभी भी कोटेशन आजकल शुरू करिए लिखने, लिखने से पहले मैं क्या करता हूँ, कोई थॉट प्रोसेस लेता हूँ. हाँ, तो थॉट क्या है कि जब भी स्टेडी कैमरा लगा के आप ट्राइपॉड पे क्लिक करते हैं पिक्चर स्टेडी कैमरा, तो वो बेटर पिक्चर क्लिक करता है, बिकॉज अब स्टिल है. स्टिल है तो वो रेजोल्यूशन ज्यादा कैप्चर करेगा. आप कैमरा लगाइए और हिलते रहिए, वो पिक्चर नहीं क्लिक करेगा. तो वो पिक्चर जो है वो जिटरी आएगी. बट इफ यू स्टेडी एंड स्टिल ऑन ट्राइपॉड, सो व्हेन यू क्लिक अ पिक्चर यू क्लिक विद स्टेडी हैंड, इट विल बी क्लियर पिक्चर. So when you are steady, you are calm, your vision and your resolution is very sharp and very crispy. Yes. That is so true. मतलब आपने कितनी deep बात बोली है. This is so deep actually. जिनको समझ में आए कि तो they will really rethink about it. अभी ये still है. ये हिल गया तो मतलब steady thing is always steady cam. क्यों बोलते हैं steady cam? जब मूवी का बहुत इंपॉर्टेंट शॉट होता है वो स्टेडी कैम. यस, मूवी शॉट्स होते हैं, ट्रॉली शॉट्स होते हैं, बट स्टेडी शॉट इज द स्टेडी शॉट. या so true, my god, this is very deep, and it is a very big learning for all the newcomers also, because agar aap study rahoge, focus rahoge, apne upar believe karoge, thoda calm down rahoge, kuch bhi kaam karoge, I think the success is matlab jhak maar ke aayegi aapke paas. So don't worry about it. We have Haryanan today with us, and if you have any questions, please ask him. He is the biggest DJ of the world, mujhe lagta hai, and he is an amazing singer himself. He has composed so many songs, more than 100 albums he has done. Jo hum log 90s mein aur 2000 ke starting mein hum log sochte the ki are ye gaane kahan se aa gaye aur kahan se ekdam se jaise ubhar rahe hain, kabhi yahan se nikal rahe, kabhi yahan se. There are so many songs which are there, and those were the blockbusters at that time. So, जितने आप सोचो के गाने वो सारे हरि आनंद के गाने हैं. एंड अभी हरि आनंद ने अभी थोड़े से दिन पहले, आई थिंक फ्यू मंथ्स बैक, यू हैड मेड नच नचनिया सॉन्ग. सो हाउ इज दैट वन? दैट इज अ टोटल डिफरेंट काइंड ऑफ सॉन्ग. यू नो मैंने उसकी मूवी देखा है, उसका ट्रेलर बहुत कमाल का था. नच नचनिया किया लोका, दो लफ्जों की दिल कहानी, बत्ती बाल के. आई इन लास्ट 6 मंथ्स आई रिलीज 7-8 प्रोजेक्ट्स. यस. तो मेरा क्या है कि आई डोंट ओनली वर्क फॉर माई सेल्फ, आई वर्क फॉर मेनी आर्ट. सो मैं शुरू से आर्टिस्टों को लॉन्च करता हूँ. तो खाली मैं ही हूँ तो क्या मैं हूँ, साथ में है तो काफिला है. साथ के yes. साथ में लेके चलेंगे तो काफिला है guys, right. हाँ, मैं तो क्या हाँ. तो इट्स लाइक वर्क विद टीम, मेक अ टीम एंड टीम वर्क, एवरीबॉडी विल ग्रो, साथ में ग्रो करो. Part of life hai. So it will just, life is never straight, you know this. Yes, life is never straight, unpredictable things hoti rehti hai, you know, life mein. How you're going to deal that? Yeah, absolutely. So Naach Nachaniya, there was Miss Universe India 2018, Nehal Chudasana. Nehal, yeah. And Kavizar did the debut with the project with me. So Naach Nachaniya दोनों परफॉर्म कर रहे हैं, एंड आई एम डूइंग द सिंग पार्ट, ही इज डूइंग द रैप पार्ट. इट्स रिटन कैविजा, कंपोज्ड एंड प्रोड्यूस्ड बाय मी, सम बाय बोथ, एंड वीडियो वाज डायरेक्टेड बाय मी. अच्छा, यू डायरेक्टेड? या आई डायरेक्ट माय वीडियोस मोस्टली. नहीं, वो आज कितनी सारी चीजें अभी तक अगर कोई जानता होगा ना, मतलब तो सबको लगता है हरि आनंद इज अ लाइक रीमिक्स बहुत ज्यादा करते हैं, बट वी गॉट टू नो सो मेनी थिंग्स अबाउट यू. यू राइट, यू कंपोज. I write, I compose, I produce, I direct, I produce all the software, I do education seminars, I do cooking, I do cooking as well as I'm a proper chef. Oh wow. Photography, I'm a professional photographer.
I have to do a video with you then उसके लिए कुकिंग के लिए भी बिकॉज आई रन अ ब्लॉग कुकिंग ब्लॉग में चलाती हूँ I do mostly music videos. हाँ अच्छा To ad films, I do music videos. ओ वाओ तो एक नाच में चलने का प्लीज एक बार हम लोग अपने ऑडियंस को गाना सुना दे वो वाला नया या या नाचने चलिए, आप अभी तक सुने, मैं इस पे साथ में गाता हूँ ना, अच्छा है हाँ हाँ म्यूजिक के साथ. प्लीज वही मतलब दैट्स व्हाट इट मींस एक्चुअली आप सुना दीजिए मैंने अभी एक नाच रचने का रिमिक्स भी किया है अच्छा फीचरिंग, या सो वो भी अभी जल्दी रिलीज करने वाला हूँ. एक सेकंड, जस्ट मैं आल आल पे यू. Wow. तो इट्स अ ब्यूटीफुल वीडियो, एंड ये गाना मैंने एक ही रात में डायरेक्ट किया था, एंड आई शॉट दिस वीडियो इन एट कैवलरी लाउंज व्हिच इज अ वेरी पब इन पवाई, व्हिच इज अ वेरी फेमस पब, एंड इट्स अ ब्यूटीफुल नाइट क्लब. अभी तो सब नाइट क्लब्स आर शट बिकॉज ऑफ कोविड-19. एवरीबॉडी इज आई रियली फील बैड अबाउट द डीजे इंडस्ट्री एज वेल एज फॉर द क्लब इंडस्ट्री, for the restaurant in industry, because everybody's suffering because of this. And guys, wherever we can support DJs, we can support We should do clubbing that. with virtual shows and other activities, it's really good because the industry Yes. right now. Yes. In industry is really very getting very badly hit actually. Because How is the new US? How No, is the same same. There is no shows going on. हम लोग तो बिल्कुल मतलब सारे shows cancel करके बैठे हुए हैं. We don't have anything to do. Even for the RJing also, I am like avoiding going to the studio because studio पूरा बंद होता है. And then the people are going to speak on the same mic. So Yeah, yes, absolutely. so you cannot take your mic and put it again and then do the show and come. So I am to actually absolutely avoiding because of the small kid I have, So सब लोग घर पे हैं, no shows going on, nothing. छोटी छोटी gatherings if you can do, then it's fine, So these are what we are doing. The nightclub industry over in New Jersey, New York. New Jersey, New York has actually gone through a lot, but now the curve has flattened. So जैसे यहाँ पे फायर एंड आइस करके है न्यू जर्सी में, so I don't know whether but it's fine actually, it's good. But they are doing small small gatherings, the people are going there, but still it's difficult, Not many people wants to go, even for the house gathering also ना लोग नहीं जाना चाहते हैं, नहीं आना चाहते हैं. ओके. या यू नो अभी तो आई एम गोइंग फेसबुक लाइव फर्स्ट टाइम, हाँ आई वाज जस्ट मेंशनिंग दैट बिकॉज़ यू आर डूइंग द फर्स्ट टाइम मेरे ऑन द फेसबुक पेज. ओके, स्टिल आई हैव प्लेंटी ऑफ फॉलोअर्स, हाँ मे बी 60-70,000, बिकॉज हाँ फेसबुक गो, दिस इज द फर्स्ट हाँ टाइम. बट मेरे अकाउंट में सब मेरे अपने लोग हैं जो मुझे जानते हैं, मेरे दोस्त हैं हाँ मेरे. इसमें आई डोंट नो, इज देयर एनीवन फ्रॉम यूएस राइट नाउ वाचिंग अस हाँ देयर हु सो मेनी नोस? पीपल ओके, देयर बिकॉज सो मेनी मैं अच्छा आप देख नहीं पा रहे हैं क्या मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा इस वक्त, कितने ओ भी. नहीं देयर सो मेनी पीपल हियर बहुत सारे लोग हैं सब लोग हेलो बोल रहे थे दैट्स व्हाई आई वाज सेइंग कि शायद आप मैं नहीं यू आर देख, नॉट हाँ नहीं बहुत सारे लोगों ने आपको बोला देखिए हेलो हाय हरी ब्रो हेलो हाउ आर यू वीर जी बहुत बढ़िया हेलो देन उसके बाद बहुत कोई क्लैप कर रहे हैं कोई देयर आर लॉट ऑफ पीपल दोस हु आर पुटिंग आई विल सेंड यू I'm not able to see. Anyway, या यू कैन रीड इट लेटर ऑन एक्चुअली आप बाद में no. बिल्कुल पूरा रीड करके आप उनको चाहें तो बाद में एक्नॉलेज कर सकते हैं इफ यू वांट टू दैट्स व्हाट आई वाज सेइंग
There is something with the Facebook actually. Watching me, listening me. I really want to thank each one of you. I'm sorry I'm not able to see any messages or anything right now, but thank you for coming to our show. And this is a fun show. It's been quite a long time we were planning. RJ Tarang is a very senior RJ in New Jersey, New York, and he's there since 2002. Main apne logon ko bata raha hu jo is waqt jaa raha hai. Yeah. We were planning a show in US, but because of this COVID, things have postponed. So maybe we'll be doing sometime soon. She Definitely. Also does anchoring. She wears many caps, and she's a mother also. And I feel so proud being a mother, and still you take out time for your such activities. I think that's really great. You know, you should keep living your life like this. Yes, it's you know that if you have a passion, you should live for it also. Sometimes you should give your time also. So this is my passion. वैसे तो I'm into IT. I have like IT profession. so I'm an IT person, but this is my passion which I want to take it forward. Old phone vertically. I just know to see message. Comments. Yes. What is that? एक pop अभी आया था एक comment. हाँ hold maybe just because of like this they wanted to say. वो फिर गड़बड़ हो जाएगा. नहीं नहीं वो टेढ़ा हो जाता है एक्चुअली ना दैट इज व्हाट सो देयर इज सम ग्लिचेस इन द फेसबुक लाइव और जब आप जैसे ही ये फिनिश करोगे तो यू विल गेट टू सी कि कितने लोगों ने देखा है वो खाली पता नहीं आई डोंट नो वेरी फ्यू पीपल इट शोज वेरी फ्यू पीपल एंड वंस इट्स डन इट्स गोना शो लॉट ऑफ लाइक पीपल हैज ऑलरेडी सीन इट सो या So, aapke upcoming projects mein, you have three remixes project, which is with Saregama. Uske alawa aapke paas Times Music ke saath bhi hai kuch. And T-Series ka Punjabi project. So, you want to tell all the audience ki kya kya cheeze hain ye sab cheeze and they should look forward to also. Kya hai ki, looking at this pandemic, I just stopped my all releases. I just did class with Times Music. Masterclass अभी एक ऊंचा लंबा कद का रिमिक्स पहली बार मोबाइल फोन पे क्रिएट करके दिखाया था पूरा मोबाइल फोन पे क्रिएट किया फुल सॉन्ग अच्छा या यू कैन चेक ऑन दिस यूट्यूब एंड टाइम्स म्यूजिक की यूट्यूब एंड अच्छा इट्स रियली रियली गोइंग रियली ग्रेट आई थिंक 75,000 व्यूज हो चुके हैं उस पे सो क्या नाम है उसका म्यूजिक का सो वी कैन जस्ट पुट इट इन द कमेंट सेक्शन आल्सो ना एक ऊंचा लंबा कद का गाना था ना वेलकम का एक ऊंचा लंबा कद आई क्रिएटेड दैट सॉन्ग ऑन फोन एंटायर सॉन्ग ऑन फोन ओ वाओ सो इट्स अ रिमिक्स फर्स्ट एवर रिमिक्स क्रिएटेड ऑन द फोन एंटायर सॉन्ग मतलब उसमें स्टूडियो भी नहीं हुआ मैंने फोन कोई म्यूजिक भी फोन पे ही बनाया एंड ईच एंड एवरीथिंग दैट सॉन्ग ऑन द फोन सो दैट वाज ऑफिशियली रिलीज्ड बाय टाइम्स म्यूजिक एंड दैट्स इंडियन First ever song created like this ever. Oh, so can we hear that song also? It's released, right? It's released and मेरे phone में भी है. मैं आपको दिखाता हूँ. Can you see? Oh. Wow. So I'll play it louder now. Yeah, please. This song has been created on phone. So, with the apps and all which you had downloaded, oh my god! इसमें app है garage. कौन सी है? Garage Band iPhone में app है. अच्छा. Garage Band okay. So I created this entire song on the mobile phone. Oh wow! India's ever first song released officially made on mobile phone, sung on mobile phone, mixed on mobile phone. Wow. उन्होंने एक घंटे का मास्टर क्लास टाइम्स म्यूजिक ऑफिशियल चैनल पे डाला है अच्छा मास्टर क्लास जिसमें मैंने पूरा वीडियो दिखाया कैसे बन रहा है गाना
सो आर यू टीचिंग दैट ऑल्सो विद द टाइम्स? मैंने आपका एक पोस्टर देखा था कि देर इज सम क्लासेस विच यू आर गोइंग टू डू ऑल्सो. लेट मी क्लियर, इट्स अ मास्टर क्लास जिसमें मैंने, कोविड में सब लोग घर बैठे थे, क्यों जा नहीं पा रहे, आप भी नहीं जा पा रहे, बट इफ यू हैव टू डू सम म्यूजिक हाउ विल यू डू? सो मेरे पास तो स्टूडियो है बट लोगों के पास नहीं है स्टूडियो, तो मैंने कहा चलो मोबाइल पे गाना बना लो यार, यू कैन स्टिल इट. अभी ऑफिशियल रिलीज होने वाला है ऑन टाइम्स, और वेरी दिस नाइस. सॉन्ग इज मोबाइल पे. एक छल मथा ते तुझा सोनी तू हद तीजा रूप दे रचम चम कर जानी कर जानी कर जानी. मैं दिल तेरे उत्ते मरदानी ओ, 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 ओ. मैं दिल तेरे उत्ते मरदानी मैं वो चक्कर तक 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 चांद अमरों से आए बलिदानी बलिदानी बलिदानी. मैंने तेरी तेरे को मरदानी वेरी नाइस. सो दिस सॉन्ग दैट ओह वाज माय मास्टर. गॉड, दिस इज अ फुल ऑन डीजे काइंड ऑफ सॉन्ग एंड क्लब्स वगैरह में चलने के लिए दिस इज द बेस्ट सॉन्ग. वेरी नाइस. I just wanted to do something revolutionary जो या किसी ने किया हो, so that was the whole idea. And मेरे पास भी time था तो चलो पंगे ले रहा था मोबाइल फोन पे तो बना लिया. नहीं, दिस इज अ And वेरी वेरी नाइस सॉन्ग. मतलब इट्स समथिंग लाइक टोटल डिफरेंट. एंड जैसे स्टार्ट हुआ तो आई थॉट कि थोड़ा सा स्लो गाना है, बट विद द बीट्स इन द बैंग, ओह माय गॉड, ऑसम, thank you वेरी so much. नाइस. So I'll be doing few more master class, and this is I created 1 hour video in which from 1 to step 100 I have shown all the steps how I made this song, Oh, and the so video is my screen recording is on. अच्छा. You can even learn how to हाँ. on सो or इज देर like एनी फीस फॉर इट? कोई फीस है इसके लिए आपकी? अच्छा, टाइम्स no म्यूजिक nothing. इज नॉट गिवन. अच्छा, आई थॉट मे बी देर इज अ फीस और समथिंग दैट एवरीबडी कैन गो एंड लर्न फ्रॉम देयर. सीखने की कोई फीस नहीं है, आप YouTube पे वीडियो देखो और लर्न कर लो. Oh, that is so nice. I think it's going to help a lot of people, those who want to compose their own songs. They could make remix करना चाहता है, you know. Now, trust me, एक वीडियो 3 मिनट का होता है, ये 1 घंटे का वीडियो है, यानी कि अगर इसके 1 लाख व्यूज हैं तो एक तरह से 10 लाख व्यूज हो गए 3 मिनट के हिसाब से. आई गेट माय पॉइंट. So right now it has reached that level that 75 to 80,000 people have already watched that 1 hour clip. Oh, wow. It's just I released last 10 days back, 10-15 days हाँ, back. बिकॉज So 1 घंटे का वीडियो देखना, मतलब इट्स इट टेक्स टाइम. दोज हु आर हैविंग पैशन, देन ओनली दे विल बी वाचिंग दिस वीडियो. that is for serious people who want to create something or they are into technically they want to learn something. And बहुत से लोगों ने कोविड में बहुत सारी चीजें सीखी होंगी, आई एम श्योर, जो नहीं किया क्योंकि अब सारा टाइम ही खाली हो, वेले ही हो, कुछ है ही ना. सो दैट्स हाउ आई थॉट टू डू दिस, एंड इसका स्पेशल रिमिक्स कर रहा हूँ एक हाँ, ऊंचा लंबा का, जो कि फिल्म के रिमिक्स के साथ आएगा, अक्षय कुमार का जो एक्चुअल वीडियो था. सो विल बी ज्वाइनिंग द क्लिप्स एंड टाइम्स विल बी रिलीजिंग इट सून नाउ. या सो आई हैव मेनी सॉन्ग्स टू रिलीज बट वही सोच रहा हूँ कैसे करूँ क्या करूँ, क्योंकि रिलीज करके आई विल बी डेफिनेटली रिलीजिंग समथिंग. आई हैव एज आई टोल्ड यू आई हैव 7 to 8 प्रोजेक्ट्स रेडी विद मी राइट नाउ टू रिलीज. तो देखता हूँ, अभी मेरी लाइव गिग्स ऑलरेडी चल रही हैं, इस वीक में भी 2 लाइव गिग्स हैं, हाँ, एंड देन आई हैव अदर मास्टर क्लास कमिंग अप, आई हैव 3-4 रिमिक्सेस व्हिच आई एम रिलीजिंग नाउ सून. तो थिंग्स आर फाइन राइट, वर्किंग बिजी. कोविड में दिस इज व्हाट वी कैन डू फ्रॉम द होम एक्चुअली. एंड यू गाइस आर लाइक यू नो दैट जो क्रिएटिव लोग होते हैं ना, उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है मुझे लगता है, कि जस्ट बिकॉज यू आर नॉट एबल टू गो एंड मीट लॉट ऑफ पीपल ऑल्सो,
इतने सारे आपके पास आएंगे लोग एंड दे आर गोइंग टू हेल्प यू ऑल्सो, हेल्प इन द सेंस कि स्टूडियो में यू नो लाइव म्यूजिक बनाना ये सब चीजें करना. सो बट द होल वर्ल्ड इज चेंजिंग स्लोली स्लोली. या एंड यू हैव समथिंग कमिंग अप फॉर द पंजाबी पंजाबी सॉन्ग और पंजाबी मूवीज विद अ टी सीरीज. सो व्हाट इज इट एक्चुअली फॉर ऑल द पंजाबी फैंस एंड पंजाबी व्यूअर्स. I have done a song called Galiyan. हाँ I shot that video in UK, and that song will release from T series. हाँ Other projects also are right now running projects which I'm doing. अच्छा So is coming soon. Then remixes, two remixes with Saregama. Then Times Music, I've done two remixes, which is this one, Ek Uchalamba Kad will release official. हाँ Hoti wo हाँ to हाँ the song will come. So 3 months, I have four five projects coming up. हाँ अरे somebody is asking you like live concert or singing in the studio, what's the difference? I love to sing in concerts, और मुझे लाइव सिंगिंग का बहुत शौक है, बहुत ज्यादा. और कॉन्सर्ट्स शोज मैंने बहुत ज्यादा करे हैं. सो इट्स ऑलवेज फन. स्टूडियो में क्या होता है, आप थोड़े से सीरियस हो जाते हो, सोच के गाते हो ना, हाँ आप होते हैं मेंटली कि हाँ अच्छा मैं गाने वाला हूँ, मेरा एक एक सुर प्रॉपर होना चाहिए. हाँ बट कॉन्सर्ट्स यू आर जस्ट होल्डिंग अ माइक एंड यू आर फ्रीकिंग, यू या नो, योर बॉडी इज सिंगिंग बिकॉज या यू आर एब्सोल्युटली नेचुरल. सो यू आर या सिंगिंग विद throat out, you're singing with your body movements, you know, You're jumping around all over the stage, you know, and just making the energy. vibe Yes. live. So the Huh. live singing is always much better than studio singing, but Yeah. studio is little serious work Yeah. क्योंकि हम एक उसका बेट के ऊपर काम करते हैं, एक एक बीट Huh. के ऊपर, तो बार के ऊपर हम लोग हरकत के ऊपर कोई भी अगर ग्रेसेस ले रहे हैं सिंगिंग में, सो too much focused Huh. in the but generally when I sing like a concert on mic only. I'll tell you, I sing on a loop, so I sing five six times in a row हाँ एक लाइन. तो जो भी बेस्ट टेक आता है, आई यूज दैट वन. ओह यस एंड आई हैव सीन एक्चुअली ललित जी यहाँ पर आते हैं, यू मस्ट नहीं ललित पंडित, यू नो आते हैं, हम लोग कभी उनसे बात करते हैं तो वो एक गाने को 10 बार 15 बार 20 बार रिपीट करते रहते हैं करते रहते हैं. सो जब न्यू अभी वन न्यू एक्चुअली फॉर दिस थिंग, क्यों इतनी बार सुन रहे हैं, अभी मुझे वहां पे के लगाना है, मुझे एम लगाना है, व्हाट इज के और क्या चेंज आ रहा है, कुछ पता नहीं चलता कि क्या है, बिकॉज आउटसाइडर्स को कैसे पता चलेगा कि कहाँ पे सुर के कहाँ चेंज हुआ और कहाँ लगाया. सो नाउ आई कैन वेरी वेल अंडरस्टैंड यू व्हाट यू आर सेइंग कि सो मेनी टाइम्स यू सिंग एंड देन यू गेट टू नो कि हाँ एग्जैक्टली क्या है, यू नो गाना कौन सा बेटर है. सो विच इज अभी एक बहुत अच्छा सा गाना हम लोग सुनते हैं आपसे हैरी, एक आपका फेवरेट जो हो जिसकी बहुत धमाकेदार बीट्स हो, वी वांट टू लिसन दैट सॉन्ग फ्रॉम यू नाउ. क्या सुनाऊं आपको? कोई अच्छा सा, ऑलमोस्ट वन वन आवर हो गया है हम लोगों को बातें करते करते, अब पता नहीं चला देखिए टाइम. ये मालूम ही नहीं पड़ा कि हमें 1 घंटा हो गया बात करते हुए. आप जो आने वाला रिमिक्स है, रिलीज होने वाला है, तुम जो वो, तो ये लगता है ये जहां मिल गया ठीक है. ओह वाओ इट्स अ ब्यूटीफुल सॉन्ग. शूट किया मैंने वीडियो आप देख. ट्रैप म्यूजिक, बहुत मॉडर्न गाना है, शूट भी बहुत अच्छा हुआ है, ब्लैक एंड व्हाइट शूट हुआ है, और इट्स ट्रैप म्यूजिक. आपने गाया है ये? मेरी आवाज है. भटके हूँ राही को कहाँ
ये भी रिलीज नहीं किया आपने? ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक हम लोग घर बैठे तो ज्यादा एंटरटेन वो देखो ना दूर हमसे देखो कफा हो बैठो ना दूर हमसे देखो कफा हो किस्मत से मिल गए हो मिलके जुदा ना हो किस्मत से मिल गए हो मिलके जुदा ना हो मेरी क्या खता है होता है ये भी के जमीन से फलक तक ब्यूटिफुल कॉम्पोजिशन कितना प्यारा आपने बनाया एकदम मतलब गाना सबको याद है वो बट जिसकी बीट्स हैं कमाल की हैं बहुत ही खूबसूरत बहुत ही सुंदर आई थिंक आप रिलीज कर दो एक्चुअली सब घर में बैठे हुए हैं एंड एवरीबॉडी वांट्स देयर टाइम रात को वाइन का ग्लास लेके और सब सुनेंगे मेरा कई बार दिल करता है कि मैं नॉस्टैल्जिक एक शाम करूं इंस्टाग्राम पे अपने जो कि मैं करने वाला हूं जो अभी हमें सुन रहे हैं मैं तो देख नहीं पा रहा क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा इस वक्त स्क्रीन ब्लैंक है मेरी तो मेरी दिख रही है या आपकी दिख रही है तो मैं आई एम गोइंग टू डू अ इंस्टाग्राम लाइव वेयर आई विल बी प्लेइंग सॉन्ग फ्रॉम 40s 50s 60s एंड टिल 70s 80s तक के मतलब मोस्टली ब्लैक एंड व्हाइट सॉन्ग जो मेरे फेवरेट है जो एज अ चाइल्ड आई यूज्ड टू लिसन ब्लैक एंड व्हाइट सॉन्ग आपको याद है चित्रहार आता था उस टाइम हां बिल्कुल वही होता था एक हमारा सर्वाइवर फ्राइडे को सो आई यूज्ड टू गेट वेरी वेरी फैसिनेट बाय लुकिंग एट चित्रहार और पुराने गाने और मुझे क्या था आनंद भैया बड़े भाई हैं हाँ तो ब्लैक एंड व्हाइट गाने सुनते थे ओरे जब जब ज़ुल्फ़े तेरी तो आज भी तो रिमिक्सेस हम करते हैं सैया दिल में आना है तब सुना था शमशाद बेगम का शमशाद बेगम जी का मैंने तो अभी तो मेरे बैक टू बैक मतलब अगर मैं रिमिक्स प्रोजेक्ट्स ही खाली बोल दूं तो दिसंबर तक मेरे कम से कम 12 या 15 प्रोजेक्ट्स रिलीज हैं प्लीज प्लीज डू दैट वी आर वेटिंग बिकॉज़ आपके गाने जो है वो बहुत हटके होते हैं मतलब इट्स नॉट द सेम व्हाट एवरीबॉडी इज डूइंग द रीमिक्स एक तो पहली चीज पता है मैं आपको बताती हूँ आपके गानों में ना मस्ती के साथ एक सोफिस्टिकेशन भी होता है It's not like bad words are there, something, it's not that kind of. You know, because aajkal ke jitne bhi hum remixes dekhte hain, unme bahut hi wordings ka bhi bahut major role play ho raha hai. Kyunki aisi aisi baatein bolte hain log uske andar ki aap har samay apne bachcho ke sath nahi sun sakte. Sometimes you really want to enjoy with the family also. Purane gaane ho, remixes ho, sab kuch ho, it looks very nice also. So, maine aapne bilkul theek bola. मैं आपकी ही एक बात बोलने वाला हूँ मैंने अभी एक रिमिक्स रिक्रिएट किया था बहुत आपकी आवाज थोड़ी कम हो गई है थोड़ा आवाज तेज कर दीजिए तो रिसेंटली आई डिड अ रिमिक्स ऑफ अ वेरी वेरी ओल्ड सॉन्ग 1959 का गाना है हां हां देव बर्मन इज द सिंगर हु सैंग द सॉन्ग इसका मेरा अभी कृष्णा के साथ गाना आया था गणेश एंड जो कृष्णा आप है कॉमेडी विद कपिल ही वाज देयर इन द वीडियो So I recently did that song. So उनके साथ मेरे गाना है बत्ती बाल के बने रे उसे रख लिया. अच्छा. Which is a 1959 song. हाँ ये मैंने गाना सुना हुआ है. तो जरूर सुनाऊंगा सुमित्रा देव बर्मन. हाँ please please please. थोड़ी वॉल्यूम तेज कर दीजिएगा क्योंकि ना शायद आवाज कम आ रही है.
बहुत बढ़िया. Idea was to release this song. I think Sumitra is online. Are you, Sumitra? Are you there online? If somebody types the message, then I receive a message. हाँ, अगर वैसे इतने सारे लोग join कर रहे हैं actually, आपको मुझे लग रहा है पता नहीं चल रहा. Once you'll be just done with this now, then you'll see कितने लोगों ने देखा. Guys, I can't see the list who all have joined, but thank you for and enjoying our show. This is an absolutely fun show and हम लोग जस्ट काफी टाइम से सोच रहे थे. आई वॉन्टेड टू डू दिस शो विद तरंग एंड शी इज सच एन अमेजिंग पर्सन. थैंक यू तरंग, आई रियली एंजॉयड इट. और पता ही नहीं एक घंटा निकल चुका है, यू नो, एंड वी आर जस्ट एंजॉयड and it can go and keep on going actually, but it is an absolute pleasure for me to have you here on the show. Aur ek din actually main aapse baat karte karte mujhe dimag mein aa raha hai, let's do a DJ night on Friday Sunday jahan par you go on live on your Insta and ek Facebook pe bhi karte hain, and then let's start doing it. Actually I really want to do it. मैं करूंगा इंस्टाग्राम पे एक नॉस्टैल्जिक शो करूंगा और दोस्तों के लिए. हाँ. और सबको बोलूंगा बैठना तो बैठने से पहले अपना एक वोडका का ड्रिंक साथ में रख लेना और सारे पुराने गाने सुनेंगे बचपन वाले. हाँ. और तोशागिरी नहीं करनी, कुछ सिर्फ गाने सुनने हैं, मस्ती करनी है. You feel nostalgic. यार, बिंदास हो जाओ, you know, हर वक्त वो सिचुएशन भी मतलब नहीं. We all are very serious people, but sometimes you have to be really casual. मैंने अभी किया था पीछे एक show मेरे दोस्तों के लिए, और सारे दुनिया के मेरे दोस्त उस दिन 3,000-4,000 लोग थे live, and all over world से मेरे दोस्त थे. आप believe नहीं करोगे, from Delhi, Dubai, from Middle East, from South Africa, from Australia, from US. तो वो सब दिल्ली से थे और इंडिया से fans तो थे, but मस्ती थी. मतलब हम लोग बातें कर रहे थे, गाने चला रहा था मैं ऐसे ही अपने, और पुराने गाने जितने भी थे, या मैं सोच रहा हूँ एक दिन जितने भी मेरे 25-30 रिमिक्स गाने हैं कलियों का जमीन काट लगा चलते सब के सब चला दूंगा. हाँ. नहीं नहीं बिल्कुल, आप प्लीज जस्ट डू दैट बिकॉज एवरीबॉडी विल लव इट. आपके गाने इतने खूबसूरत हैं और इतने कमाल के हैं. मतलब आप चाहे अभी आपने ये वाला गाना सुनाया, इट्स नॉट दैट काइंड ऑफ लाइक, यू नो, कि आप बैठे बैठे आराम से आप वाइन लेके साथ में बैठ के आप वो भी सुन सकते हो, और आप चाहो तो खड़े होकर डांस भी कर सकते हो, एक लाइट सा हल्का फुल्का सा, और एक तुम जो मिल गए हो, इट इज लाइक मदहोश होने वाले गाने जैसे ना, बैठ के आंख मीच के सुन रहे हैं, पीछे से गाना चल रहा है. एब्सोल्युटली वंडरफुल, थैंक यू. अब दो लफ्जों की दिल की कहानी भी देखना, मेरा वीडियो रिलीज हो अभी मार्च में किया था रिलीज. ठीक है, वी विल डू दैट आल्सो. या सो इट्स मोर देन एन आवर. Harry, I think we should wind up now. I'm sorry for that, but it was an absolutely pleasure, and you are an amazing person, amazing composer. Keep doing and keep making these kind of song which is loved by everyone. It has been hit from last 22 decades, hai na, pura 20 saal se bhi zyada ho gaye hain. You have been here in the industry, you're still standing tall and doing your amazing work for all the audiences, for all the people, those who love you, your fans, your well wishes also. So please keep doing, keep sharing all your amazing songs, and do that live apna jo aap keh rahe hain insta pe karne ke liye, and I also want to do one DJ night with you, so we will talk about that also.
Thank you so much. It was a pleasure. I want to say thank you to each one of you guys, whosoever is watching me right now with RJ Tarang. Thank you for joining us. And I need your love and support. Always keep blessing, because it's been so many years I've been doing music. And I feel like there's a lot of my due left. I have to work for 15-20 years in music. And that is the reason I update myself every 2 months. Yeah. Trust me, Tarang, jo bhi sun rahe hain, main unko batana chahunga. This is one more reason I'm still working, and I'm an engineer in music. Why? Because maine apni study ko roka nahi. Maine seekhta chala gaya. And maine apni mistakes ko theek kiya sabse zyada. Because nobody's perfect. Yes. Nobody's perfect. So I've just been correcting myself. So आप अपने आप को अगर करेक्ट करते चले जाओगे सो आज तक मेरी वही प्रैक्टिस चल रही है कि मैं अपने आप को करेक्ट कर रहा हूँ. जहाँ मैं गलत हूँ मैं अपने आप को ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ. अब कितना हो रहा हूँ पता नहीं, बट आई एम ट्राइंग. एंड दैट इज व्हाट मेकिंग मी लर्न म्यूजिक, मेकिंग मी लर्न सो मेनी थिंग्स, यू नो. सो आई जस्ट बिलीव इन लर्निंग, एंड आई थिंक दैट इज वन थिंग एवरीबॉडी शुड ट्राई दिस, कीप लर्निंग एनीथिंग, फील लाइक just go ahead. Actually, जो अपने mistakes को learn करके आगे निकलता है और learn करता है ना, वो ही आगे बढ़ता है. And that is the truth actually. And we all should face it. क्योंकि अगर आपको कोई बोलता है कि आप गलत हो और आप सोचते हैं no, we are not, तो फिर कुछ नहीं कर सकते हो. So you have done an amazing work, a tremendous, tremendous, successful person in the industry, still very down to earth, so humble to talk to also. And it was an absolute pleasure. And I'm so fortunate ki hum logon ne itna acche se show kiya ye wala. And I'm really, really happy. Thank you so much, Hari. Thank you so much. Bye-bye. Yeah, bye. And take care. Yeah, bye. Be safe in this pandemic. And keep washing your hands, sanitize your hands. And yeah, and first of all, actually, जाने से पहले मैं बोलना चाहती हूँ, आपके जो पीछे का background है, that is superb. Your studio is beautiful. Yes. Yeah, ये actually ये भी दर्शाता है कि life को balance बना के चलना चाहिए. हाँ, भले टेढ़ा हो बड़ा हो चलेगा, मगर balance बना. But balance बना के चलना चाहिए. चलिए ठीक है, ओके, विल सी यू कैच अप सून विद यू, एंड कीप रॉकिंग लाइक दिस. या बाय. थैंक यू. या बाय. सो दैट वाज हरि आनंद, अ वेरी वर्सटाइल सिंगर, कंपोजर, लिरिसिस्ट. There are so many hats on him, and he is a very, very down-to-earth person. He has just composed such beautiful songs, actually. Abhi jo unke naye aane wale hain, so do listen to those songs. Bahut hi kamal ka Punjabi number abhi aaya hai. Uske alawa, from last 6 months, he has done lot of songs, aur bahut khubsurat khubsurat gaane unhone banaye hain. Wohi hai, we all are there at home, and we want to listen to very nice music. So, just check it out at Hari Anand, and we had an amazing show with him. Thank you so much, everyone who has joined today, and thank you for your love, your support. Keep rocking like this. Be with me. Listen, come join all the live videos which I will be doing, and I'll be having different celebrities every week, every weekend on Saturday at 12:30 on Tea Time Talks with Tarang. Filhal, sabko main bye bye kehti hu. Bye bye, take care, and ciao.